दोस्तों, कैसे? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। अभी मैं यहाँ बैठा था ना मजलिस में, रात में करीब करीब 2 बज रहा है और मैं यहाँ बैठा हूँ तो मुझे कुछ आवाज़ आई है। बाहर से कुछ भयानक किस्म की आवाज़ आ रही है। तो चलो देखते हैं कि किस चीज़ की आवाज़ है। आप भी देखो यहाँ से, ठीक है? रात का हो चुका है और बाहर कुछ दिख नहीं रहा है, काफ़ी अंधेरा है। और यहाँ कैमरा लगा है, कैमरे में से देखते हैं कि कौन सी चीज है जो बाहर जो है परेशान कर रही है। ये देखो, ये अंदर का है, यहाँ तो कुछ नहीं है। और यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे भी कुछ नहीं है यार। अभी बहुत ही भयानक सी आवाज आई है और मुझे लगा नहीं कि यार कहाँ से आवाज आ रही है। देख रहे हैं कितना खतरनाक यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग में ही लग रहा है, अंधेरे की वजह से। रात का समय है, ठीक है ना? यहाँ कुछ दिख नहीं रहा है बाहर का भी। देखो ये अंधेरा है ना, और यहाँ पे पतंगे उड़ रही हैं सब। यार क्या चीज था, अभी बहुत ही भयानक सी आवाज आई यार। मैं बैठा था, डर गया हूँ, तो मैं बोला यार एक वीडियो बनाता हूँ। यार कुछ तो यहाँ पे नहीं है, पूरा कैमरा तो देख लिया है। चलो बाहर देखते हैं, कुछ ऐसी चीज नहीं है जो परेशान करे। यहाँ पे बैठा था मैं और मुझे बहुत ही भयानक सी आवाज आई है। मैं यहाँ बैठा था और देखते हैं बाहर कुछ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। बाहर भी अंधेरा है, कुछ है नहीं, लाइट वोट जल रही है, रोड भी सन्नाटा भी दिख रहा है एकदम। साला यहाँ पे काम हो रहा है, इसकी आवाज आ रही है। हम भी बोला क्या चीज है, झूठ मूठ का मैं डर गया यार। चलो भाई, डरने की बात नहीं है, वो बाहर काम हो रहा है, वो लोग हल्ला किया तो कुछ आवाज ही भयानक सी आई है, इसके लिए डर गया। ठीक है दोस्तों, गुड लक, बाय बाय।